Before starting the webinar, let me give you some instructions. I request you all participants, please turn off their mic and camera. Fill the feedback form at the end of this webinar. The link will be given very soon in the chat box and also given in the WhatsApp group. Please do not leave the program in between. At the end of this webinar, we click the group photo. If anyone have any query or any question, please ask us in chat box. We will talk about later in question answer round. If everyone wants, so we all welcome our guest speaker of this webinar, Dr. Himanshu J. Desai, Dr. Mukesh Jagiwala sir, the Honorable Secretary of Gujarat Red Cross and Surat District Branch, our all Red Cross officers from different branches, all Red Cross members and volunteers, doctors and counselors, all the participants, last but not the least, Dr. Nehal Shah, the founder and trustee of Rutuja Charitable Trust. Today you all send one precious hour for this webinar. I hope you all get some key solution for this psychological problems. We start our session with the short prayer. એક સરસ મજાની પ્રાર્થનાથી સ્ટાર્ટ કર્યું. Now I request Dr. Nehal Shah to give some brief information about Rutuja and their objectives. Thank you, Khushbu, for the introduction. A warm welcome once again to everybody. Rutuja Charitable Trust एक छोटी सी संस्था है जो सितंबर 2020 में शुरू हुई है. इट इज इन इट्स बेबी एज प्रेजेंटली. 8-9 महीने का एक छोटा सा एनजीओ है जो विमेन्स डेवलपमेंट और विमेन्स वेलफेयर के लिए डेडिकेटेड है. काफी सारी हम एक्टिविटीज करना चाहते हैं बट शुरुआत है. जो किया है थोड़ा बहुत काम उसका थोड़ा आपको ओवरव्यू देती हूँ टू हैव एन अंडरस्टैंडिंग कि ये किस प्रकार का काम करती है. सो वी आर प्रेजेंटली बिकॉज ऑफ कोविड हम लोग लॉकडाउन की वजह से और कोविड की वजह से ऑनलाइन प्रोग्राम्स कर रहे हैं. सो कुछ एक ये हमारे फ्यू पास्ट इवेंट्स हैं जो हमने कुछ एक महीनों में ऑनलाइन इवेंट्स किए हैं. ये सारी चीज़ें आपको हमारे यूट्यूब एजुकेशनल वीडियोज़ में भी मिल जाएगी. हमारा ऑन गोइंग प्रोजेक्ट अभी जो चल रहा है वो है रिसर्च ओरिएंटेड प्रोजेक्ट जिसमें हम कोशिश कर रहे हैं कि कोविड की क्या इफेक्ट है प्री मेंस्ट्रुअल सिंड्रोम के ऊपर. तो उसका एक सर्वे हमने अभी कंप्लीट किया है, एनालिसिस चल रहा है और अनदर सर्वे इज अबाउट टू स्टार्ट विथ द वैक्सीन्स टू कम. सो जब वैक्सीन्स यंगस्टर्स को देना शुरू हो जाएगा फुल फ्लेज में तो वी वांट टू अंडरस्टैंड व्हाट इज द इफेक्ट ऑफ कोविड वैक्सीन ऑन विमेन्स मेंस्ट्रुअल साइकिल. अपार्ट फ्रॉम दैट आवर टीम हैज मेड लॉट ऑफ अचीवमेंट्स इन लास्ट फ्यू मंथ्स.
सो हमारे साथ दो इंटर्न्स काम कर रहे हैं, तो उसमें उन लोगों ने काफ़ी सारी ट्रेनिंग प्रोग्राम्स ऑनलाइन अटेंड की हैं. एक इंटर्न है, उन्होंने अभी ही रिसेंटली एक ऑनलाइन इंटर कॉलेजिएट स्टूडेंट रिसर्च कन्वेंशन में पेपर प्रेजेंट किया था और उसका पेपर इंटरनेशनल जर्नल में पब्लिश भी हुआ है. सो वी आर ट्राइंग टू प्रोग्रेस ऑल ऑफ अस टुगेदर. I myself has been trying to deliver number of lectures. Other staff members are also trying to go on for different kind of training programs. So we all are budding and bringing up the NGO in some or the other way. These are few handmade craft products जिसका video हमने WhatsApp group में रखा है. आज हम ये products पहली बार launch कर रहे हैं, तो आशा रखते हैं कि आपको ये products पसंद आएंगे. अगर आप इसको खरीदना चाहते हैं तो please WhatsApp group में आप अपना requirement बताइएगा, accordingly we will make. We also prepare customized handmade products. So this goes for charitable purpose only. So you can just order your products in the WhatsApp group. Please follow us on social media accounts also. We don't close down the webinar at today's end, but we are going to go forward with lot of incoming programs. So अभी 15 तारीख को रिसेंटली जो फ्राइडे आ रहा है तब हमने पीसीओडी और फूड को लेके एक वेबिनार ऑर्गेनाइज किया है. सून 28 मे वी आर गोइंग टू हैव सम नो काइंड ऑफ प्रोग्राम रिलेटेड टू मेंस्ट्रुअल हाइजीन डे एंड देर आर लॉट ऑफ अपकमिंग प्रोग्राम्स. इफ यू वांट टू बी अ पार्ट ऑफ दिस अपकमिंग प्रोग्राम्स यू आर रिक्वेस्टेड टू फॉलो अस ऑन ऑल ऑफ अवर सोशल मीडिया अकाउंट्स. सो दैट इज इट फ्रॉम अवर साइड. मोर यू कैन फाइंड अस नो अबाउट अस ऑन द सोशल मीडिया. थैंक यू खुशबू, यू कैन कैरी ऑन फर्दर. Thank you, Dr. Nehal ma'am. Today, 8 May is celebrated as World Red Cross and Red Crescent Day. So as a part of this celebration, we are organizing this webinar in collaboration with the Red Cross Surat District Branch. Now I request Dr. Mukesh Jagiwala sir to give some brief information about Red Cross Society. Good evening, one and all. Myself, Dr. Mukesh Jagiwala, Honorary Secretary, Indian Red Cross Society, Surat District Branch, and Honorary Treasurer, Indian Red Cross Society, Gujarat State Branch. आप सबको Red Cross और Rutuja Foundation, Rutuja की ओर से सबका स्वागत है. आज एक टॉपिक जो चुना गया है, वैसे वर्ल्ड रेड क्रॉस डे है और उसके साथ साथ में जो करंट सिचुएशन है जिसमें पैंडेमिक का, सो वी हैव सिलेक्टेड द टॉपिक ऑफ साइकोलॉजिकल फर्स्ट एड इन द करंट सिनेरियो. रेड क्रॉस के बारे में बताया जाए तो सूरत डिस्ट्रिक्ट में 1955 में रेड क्रॉस एस्टैब्लिश हुआ. पूरे वर्ल्ड में ये 8 मई को वर्ल्ड रेड क्रॉस डे से जाना जाता है. सूरत और गुजरात स्टेट की रेड क्रॉस की एक्टिविटीज के बारे में अगर आपको मैं बताऊं तो लोगों के दिमाग में सिर्फ ऐसा होता है कि रेड क्रॉस मींस ओनली ब्लड रिलेटेड एक्टिविटीज. इट इज नॉट सो. रेड क्रॉस इज फॉर एनी काइंड ऑफ डिजास्टर मैनेजमेंट. इट मे बी बिकॉज ऑफ ड्रॉट, इट मे बी बिकॉज ऑफ अर्थक्वेक, इट मे बी बिकॉज ऑफ साइक्लोन, एनी काइंड ऑफ थिंग्स. सो Red Cross, we are conducting lot many programs, and at our state level, we have even artificial limb center, we have physiotherapy center, and the main part all over the India, what Gujarat state and Surat district is doing is regarding thalassemia. Thalassemia screening, and there this Red Cross is the prime, I would say it is the prime society, is doing the maximum work for the thalassemia kids. So that way we are doing very well work for the society, and naturally it has been said that's a Red Cross for the blood donations. Definitely we go for the blood donations, but simultaneously with other donations also during your life you go for the blood donation. I would request all the participants, that those who are above 18 and are eligible to donate their blood, please donate your blood before you go for the vaccination. So which is very much essential, otherwise we may have to face the blood crisis in the days to come, because after your vaccination at least for 28 days, and as yesterday's guideline is only there that after vaccines of 14 days, so after 14 days only you can donate the blood. So
And again, after 28 days, your second dose of vaccination will be there. So it may not happen that we may have the blood crisis. That's the reason I would request all the youngsters that please donate your blood before you go for the vaccination. Anyway, that is all regarding Red Cross, and I welcome all of you. I welcome the Rutuja organizers also, Dr. Nehal Shah, and at the same time, everybody, but the main person who is the key person for our today's webinar, Dr. Himanshu Desai. He will be our guest speaker. He will be highlighting about the topic. He will be giving the full details about the topic. So I welcome Dr. Himanshu Desai, also Dr. Nehal Shah, and rest of the people once again on behalf of Red Cross Surat and Red Cross Gujarat. Welcome to all of you. Thank you. Over to you. Thank you so much, sir. तो हमने रेड क्रॉस के बारे में काफी कम बातें सुनी थी. आज आपने बहुत सारे और उसकी जो फैसिलिटीज है, जो वो और कुछ काम करते हैं, उसके बारे में भी आपने बहुत अच्छी तरह से हमको बताया. और मैं भी आप के जैसे सबको बोलूंगी कि वैक्सीन लेने से पहले प्लीज आप सब लोग ब्लड डोनेट करें. सो आई रिक्वेस्ट टू मिस भूमि लाड टू इंट्रोड्यूस अवर गेस्ट स्पीकर ऑफ दिस वेबिनार, Dr. Himanshu Desai, sir. So now I am introducing our guest speaker, Dr. Himanshu Jitendra Kumar Desai. He is an MD psychiatrist. His qualifications are Bachelor of Medicine and Bachelor of Surgery from Saurashtra University, Diploma in Psychological Medicine from BJ Medical College, Ahmedabad, and also taking a degree of Doctor of Medicine in Psychological Medicine Speciality from BJ Medical College, Ahmedabad. He was president of Gujarat Psychiatrist Society for 1 year. He is also a director of GIPS, Gujarat Institute of Psychological Science Hospital and Research Center, Ahmedabad. He also working as a psychiatrist at Sardar Patel De-Addiction Hospital, run by Gujarat Nasabandi Mandal, and also visiting at Apollo Hospital, Pat, Ahmedabad. He is a founder and managing trustee of NGO named Udaan Foundation and working in the field of de-addiction and mental health. He is also writing a column in Daily Divya Bhaskar, in Woman Bhaskar, named Aati Guti. He is also conducting mental health awareness programs. And he is also like a paperwork, has presented research papers in national conferences. So now, once again, we welcome to our guest speaker, Dr. Himanshu Desai. And thank you, sir, for taking, give your time for this program. Thank you so much, Bhumi, for warm welcome to our guest speaker of this webinar, Dr. Himanshu Desai, sir. I request to, sir, to start the session. Please, sir, the session is all yours. Can you see my screen? No, sir. Just hold on. I think now it is visible. Sir, pehla, yeah, away house, away house. Yes, sir. Okay. Everything is comfortable now? Yes, sir. Fine. Good afternoon, first of all, everyone.
Thank you, Rutuja Foundation, and thank you, Red Cross Surat Branch, Dr. Jagiwala sir. Thank you for inviting me for this wonderful afternoon session, and I hope we'll be able to make it good for this, and it should be useful to all of you. Let's see what we can do. I hope you're comfortable with Hindi, Gujarati, English. Yes, sir. Okay. So maybe then I'll start in Hindi, Gujarati, anything. I think yes, that it should be comfortable. That's my motto. So first of all, you must be going through lots of phases right now. And so, my full screen is visible now. No, sir. Sir, it is visible. You can continue. Full slides but it full screen nahi to pan dekhne chhe pakka hi to full screen kar le wala okay basically a covid na zamana ma apne badha j loko juda juda prakar na psychological trauma ma thi ke stress ma thi pasar thai rahya chhe ane things in this second wave has become more difficult for all of us, and all of us are passing through some or other kind of stress. क्योंकि हमें पता चला कि हमारे आसपास भी काफी लोगों को कोरोना हुआ है, हमारे रिश्तेदारों में भी काफी लोगों को कोरोना हुआ है, तो उसकी कहीं ना कहीं असर हमारे मन में, हमारे दिमाग पे, हमारे पूरे रूटीन पे पड़ रही है. तो उसको हम लोग बीइंग इनटू फील्ड ऑफ साइकोलॉजी या तो नॉन साइकोलॉजी, वी आर ट्राइंग टू हेल्प टू अवर सेल्फ, वी आर ट्राइंग टू हेल्प टू अवर फैमिली मेंबर्स, वी आर ट्राइंग टू हेल्प टू अवर रिलेटिव्स ऑल्सो. So everything is basically kind of first aid in the way of psychology. So psychological first aid in the times of COVID is the subject for today's discussion. Maybe I'll not go into much detail of or theoretical jargon, but psychological first aid is important first line psychosocial support for people who are affected by any crisis. Let's say pehle tsunami tha, फिर भूकंप आया था, तो ये सब सब क्राइसिस है, और इसी ये दौरान काफी लोगों को साइकोलॉजिकल डिस्टर्बेंस होता है, तो जो हम मदद करते हैं साइकोलॉजिकली, तो उसको साइकोलॉजिकल फर्स्ट एड के रूप में हम मानेंगे. अ ह्यूमन सपोर्टिव एंड फ्लेक्सिबल रिस्पॉन्स टू वन हु इज सफरिंग ड्यूरिंग और आफ्टर क्राइसिस और इमरजेंसी लाइक दिस करंट COVID-19 पेंडेमिक. इट इज फॉर द यूज ऑफ used during and following situation of extreme stress. The term was first coined in the 1940, and its uses has increased with the time. With the every event, there is psychological disturbance. So we are using this term. Again, I'll not go into much detail. So kaun kaun ye kar sakta hai? So it can be done by professional or non-professional. मतलब कि फैमिली में कोई भी सर. हाँ सर, स्लाइड्स नहीं मूव हो रही. ओके हिमांशु, स्लाइड्स आर नॉट ऑन नाउ, यू कैन. हाँ या ओके, फुल स्लाइड नहीं आती, फाइन. तो हु कैन गिव इट? तो इट कैन बी गिवन बाय प्रोफेशनल लाइक साइकोलॉजिस्ट, साइकियाट्रिस्ट. इट कैन बी डन बाय नॉन प्रोफेशनल्स आल्सो, लाइक घर में फैमिली मेंबर्स भी कर सकते हैं, टीचर्स भी कर सकते हैं, कम्युनिटी मेंबर्स भी कर सकते हैं, आप सब लोग कर सकते हैं. अगर आप में से किसी ने साइकोलॉजी में कुछ भी नहीं किया हो तो भी आप लोग ये कर सकते हैं, तो मैं और आप सब लोग कर सकते हैं. और लेकिन इसके लिए आपको बेसिक नॉलेज, थोड़ा बहुत साइकोलॉजी का, थोड़ा बहुत ह्यूमन रिलेशनशिप का, अगर वो जानेंगे तो आप कर पाएंगे. लेकिन उसके थोड़े बेसिक रूल्स एंड रेगुलेशंस भी हैं, अगर हम उसको फॉलो करेंगे तो हमारे लिए बहुत आसान हो जाएगा. So what does PFA involve? ये
इसमें क्या क्या इन्वॉल्व होता है. तो इट्स अ बेसिकली नॉन इंट्रूसिव प्रैक्टिकल केयर एंड सपोर्ट, बट द मेन कॉम्पोनेंट इज एक्टिव लिसनिंग विदाउट परस्यूइंग पीपल टू टॉक. मतलब आपको आराम से सुनना है, हेल्पिंग पीपल कनेक्ट टू इंफॉर्मेशन सर्विसेज एंड सोशल सपोर्ट. हमें लोगों को जो भी इंफॉर्मेशन अवेलेबल है, सर्विसेज अवेलेबल है, उसके बारे में कनेक्ट करवाना है. असेसिंग असेसमेंट करना है अबाउट करंट नीड्स एंड उसकी कंसर्न्स को. कंफर्ट देनी है उसको, सूदिंग भी फील करवाना है उसका, रिड्यूसिंग उसका स्ट्रेस रिड्यूस करता है, सो रिड्यूसिंग डिस्ट्रेस एंड फॉस्टरिंग एडेप्टिव कोपिंग एंड प्रोटेक्टिंग पीपल फ्रॉम फर्दर हार्म. सो दिस वुड बी अवर एम. सो हाउ वी कैन डू इट, ये सब हम कर सकते हैं. एंड वॉट इज नॉट पी एफ ए, साइकोलॉजिकल फर्स्ट एड में क्या नहीं है. तो इट इज नॉट टिपिकल काउंसिलिंग, इट इज नॉट क्लिनिकल और साइकेट्रिक इंटरवेंशन. जिससे आपको साइकेट्रिस्ट करता है वो सब आपको नहीं करना. साइकोलॉजिकल डिब्रीफिंग नहीं है, लाइक डिटेल डिस्कशन ऑफ इवेंट कॉजिंग डिस्ट्रेस वो सब नहीं करना है. एनालिसिस ऑफ फीलिंग्स इवेंट्स इंसिडेंट्स वो आपको नहीं करना है. ये पूरा साइकोलॉजी या तो साइकेट्रिस्ट वालों का काम है, तो आपको नहीं करना है. आपको सिर्फ जो फर्स्ट एड वाला काम करना है. बाकी काम के लिए तो लोग हैं वो करेंगे, लेकिन आप फर्स्ट एड वाला काम करेंगे तो उससे काफी राहत रहेगी. की कंपोनेंट क्या क्या है, तो फर्स्ट ऑफ ऑल केयर ऑफ इमीडिएट नीड, देन एजुकेट अबाउट द नॉर्मल रिस्पॉन्सेस, कनेक्ट विद सोशल सपोर्ट, प्रोवाइडिंग इंफॉर्मेशन ऑन कोपिंग मैकेनिज्म, सपोर्ट फॉर प्रैक्टिकल स्किल्स प्रैक्टिकल टास्क, कंफर्ट एंड प्रोटेक्ट फर्दर थ्रेट और डिस्ट्रेस. एंड सो ये सबको मिला के एक 7 की कंपोनेंट है, उसको हम फॉलो करेंगे तो ये हमारे लिए आसान हो जाएगा. केयर फॉर बेसिक नीड्स, फर्स्ट वी नीड टू आइडेंटिफाई कि कोई भी बंदा जो ये मुश्किल से गुजर रहा है उसकी इमीडिएट नीड क्या क्या है. लाइक फॉर मेडिकल ट्रीटमेंट, मेडिकेशंस, फूड, कम्युनिकेशंस और एकोमोडेशन. अगर हमें ये हमें आइडेंटिफाई करना है, क्लेरिफाई ईच नीड बाय टॉकिंग इट थ्रू, कंसीडरिंग व्हाट असिस्टेंस माइट हेल्प. उनके साथ बात करने की आपको किन किन चीजों की जरूरत है, और हर एक चीज को, हर एक जरूरत को हमें क्लियरली आइडेंटिफाई करना है, और हर एक आइडेंटिफाई करके हम उसको कैसे प्लान करेंगे, तो उसके लिए एक्शन प्लान करना है. डेवलप एंड एक्शन प्लान टुगेदर बेस्ड ऑन व्हाट रिसोर्सेस आर अवेलेबल, कोलैबोरेटिंग विद पीपल टू इनेबल देम टू मेक देयर ओन डिसीजंस, एंड फाइनली सपोर्ट पीपल टू पुट दिस प्लान इनटू एक्शन. सो पहले तो हमें उसकी नीड का पता लगाना है, हर एक नीड को आइडेंटिफाई करना है, उसके लिए एक्शन प्लान बनाना है, और उसको सपोर्ट करना है कि वो उसकी नीड को कैसे हम बरकरार करें, कैसे हम उसको पाए. आ बधी जरूरत तो केवी रीते मेळवी एना विषे प्लान करवो ए अगत्यनुं काम थाय. हवे हूँ कई पण आगळ वधू ए पेला अत्यारे केवा केवा प्रकारना प्रॉब्लम्स आवी रह्या छे, कारण के जो जुदी जुदी वस्तु विषे वात करीशुं तो सुनामी वखते प्रॉब्लम जुदा प्रकारना हता, भूकंप वखते प्रॉब्लम जुदा प्रकारना हता, અને કોવિડ વખતે પ્રોબ્લેમ જુદા જુદા પ્રકારના છે. તો આવા થોડાક જુદા જુદા પ્રોબ્લેમ્સની પણ આપણે સાથે સાથે ચર્ચા કરતા જઈશું. તો એવું કરીશું તો શું થશે કે આપણને પ્યોર થિયોરિટિકલ કરતા પણ અત્યારે કેવા પ્રકારના પ્રોબ્લેમ્સ આવી રહ્યા છે જો એ સમજીશું તો કદાચ તમે વધારે સાયકોલોજીકલી આ લોકોને મદદરૂપ થઈ શકશો, અને કદાચ આપણે આને વધારે લેક્ચર જેવું પણ નથી રાખવું, અને જો કદાચ વચ્ચે આપણે કમ્યુનિકેશન અથવા તો પ્રશ્નોત્તરી સાથે સાથે કરવી હશે તો પણ આપણને વધારે મજા આવશે અને વધારે કમ્ફર્ટેબલ રહેશે. આપણે એકાદ બે કેસની વાત કરી લઈએ. અત્યારે બેઝિકલી અમે એક હેલ્પલાઇન ચાલુ કરી છે કે કોરોના દરમિયાન કે લોકોને જે લોકો માનસિક જુદી જુદી પરિસ્થિતિમાંથી પસાર થતા હોય તે કેન કોલ અસ, અને અમે એક સવારે 10 થી 5 વાગ્યા સુધી એક ફ્રી હેલ્પલાઇન ચલાવીએ છીએ અને લોકોના ફોન આવી રહ્યા છે. એ સિવાય પણ અમારી પ્રેક્ટિસમાં પણ અમારી પાસે ઘણા બધા લોકોના ફોન આવી રહ્યા હોય છે, ઘણા લોકો અમારી મદદ માંગવા તૈયાર હોય છે. તો જુદા જુદા પ્રકારના પ્રોબ્લેમ્સમાંથી લોકો પસાર થતા હોય છે. કદાચ તમે તમારી આજુબાજુ ઘણા બધા કોરોનાના લોકો માંથી પસાર થઈ રહ્યા છે, તો તમે પણ આવા ઘણા બધા કેસ જોયા હશે, તો એને તમે પણ કોઈ પણ રીતે કદાચ મદદ કરતા હશો.
તો આપણે આ મદદને જરા થોડી સમજવાનો પ્રયત્ન કરીએ, જાણવાનો પ્રયત્ન કરીએ, તો આપણે વધારે સારી રીતે લોકોને મદદરૂપ થઈ શકીએ. સપોઝ કે એક કેસની વાત કરું તો દેર ઇઝ અ મેલ 35, હી વોઝ વર્કિંગ ઇન અ બેંક. એને મનમાં એવો ડર હતો કે મને કોરોના થઈ જશે તો, અને એ પોતાના ઘરના મેમ્બર્સને ક્યારે પણ ઘરની બહાર નીકળવા ના દે. ઘરની બહાર નીકળવા દે તો ઘણો બધો ઝઘડો થાય, અને ઘરની બહાર નીકળ્યા પછી પણ જ્યારે પાછા આવે ત્યારે એમને ફરજિયાત હાથ ધોવડાવે, ફરજિયાત નાહવાનું કે, વસ્તુ બધી પોતે લઈ આવે, વસ્તુને બધી બહુ વારે ઘડે ધોવે, અને એના કારણે ઘરમાં ઘણા બધા ઝઘડા થતા હતા. તો આ એક એક કેસ સિનારિયો છે. સપોઝ કે આવું કોઈ વ્યક્તિ તમારી પાસે આવે તો તમારામાંથી કોઈ મને કહેશે કે તમે એને કેવી રીતે મદદરૂપ થવાનો પ્રયત્ન કરશો? કોઈ પણ તમારામાંથી. So those who would like to say something and raise your hand, then please you can unmute yourself if you want to share. હિમાંશુ, યુ મે કન્ટિન્યુ અલોંગ વિથ યુ. ઓકે, તો ફર્સ્ટ ઓફ ઓલ વી હેવ ટુ લિસન ટુ ધીસ પર્સન, કે આ વ્યક્તિને આપણે પૂરી રીતે સાંભળવો પડશે કે ભાઈ એને કેવા પ્રકારનો ડર મનમાં ચાલે છે. એટલે આપણે ખૂબ ધ્યાનથી સાંભળીશું તો એ કદાચ પોતાના ડર વિશે વધારે ડિટેલમાં આપણી જોડે ચર્ચા કરશે, અને ડિટેલમાં ચર્ચા કર્યા પછી આપણને ખ્યાલ આવશે કદાચ એનું ઘણું બધું નોલેજ એ કદાચ સાચું પણ હોય, કદાચ ખોટું પણ હોય. કદાચ એ નોલેજ જો આપણે એને સરખી રીતે આપીશું તો કદાચ આપણે એની એન્ઝાયટી ઓછી કરી શકીશું. એટલે તમે એને સમજવાનો પ્રયત્ન કરશો તો એની એન્ઝાયટી કેમ છે, એને ચિંતા કેમ થઈ રહી છે, તો ચિંતાને સમજવાનો પ્રયત્ન કરશો તો તમને ખ્યાલ આવશે કે ચિંતાનું મૂળ કારણ કદાચ એને કોઈકને ક્યાંક ગુમાવ્યા હશે, એવા ઘણા બધા કારણો હશે, પોતાને કોરોનાનો ડર લાગતો હશે. તો કોરોના વિશેની આપણે સાયન્ટિફિક માહિતી જો આ વ્યક્તિને વધારે સારી રીતે આપીશું તો કદાચ એનો કોરોનાને લગતો ડર ઓછો થશે, અને ડર ઓછો થશે તો કદાચ એ ખોટી રીતે પોતાના ફેમિલી મેમ્બર્સ ઉપર પ્રેશરાઇઝ નહીં કરે, અને એને કારણે ઘર્ષણ ઓછું થશે. ચોક્કસ કોરોનાને જો સાયન્ટિફિક સમજણ હશે તો કોરોનાને કારણે એ પોતે પૂરતા પ્રિકોશન્સ લેશે, પણ ઓવર પ્રિકોશન્સ લઈને ઓવર એન્ઝાયટીનું એ કારણ નહીં બને, અને ઓવર એન્ઝાયટી કરશે તો આગળ જતા એ રોગમાં પરિણમશે. તો આ પ્રકારે જો ડીલ કરવામાં આવે તો કદાચ એને વધારે સારી રીતે આપણે મદદરૂપ થઈ શકીએ. સો જેમ મેં પહેલા વાત કરી કે કેર ફોર બેઝિક નીડ્સ, તો આપણે કોઈ પણ વ્યક્તિની એની ઇમિડિયેટ નીડ્સ એને આઈડેન્ટિફાઈ કરીશું, અને ઈચ નીડને આપણે વધારે ક્લેરિફિકેશન કરીશું, એક એક્શન પ્લાન બનાવીશું અને એને સપોર્ટ કરવાનો પ્રયત્ન કરીશું. પ્રોટેક્ટ ફ્રોમ ફર્ધર ડિસ્ટ્રેસ, જે તે વ્યક્તિને વધારે ડિસ્ટ્રેસમાં પસાર ન થાય એ માટે શું શું કરીશું? તો એન્શ્યોર ઇમિડિયેટ ફિઝિકલ સેફ્ટી. ફિઝિકલ સેફ્ટી એ બાય ધ મેડિકલ કેર, supervision of children and those unable to take care of themselves. એટલે જે લોકો પોતાનું ધ્યાન નથી રાખી શકતા એ લોકોને આપણે મેડિકલ કેર આપવાનો પ્રયત્ન કરીશું, અને એક પ્રોપર સેફટી પ્રોવાઈડ કરીશું. પ્રોવાઈડ એક્યુરેટ સિચ્યુએશન ઇન્ફોર્મેશન, એટલે કે ખરેખર સિચ્યુએશનની બેઝિક ઇન્ફોર્મેશન કેવી છે, કે સપોઝ કે કોરોનાના ખરેખર સાચા ફિગર્સ કેટલા છે, કોરોના માટે અવેલેબલ બેડ કેટલા છે, કોરોના માટે ઓક્સિજનની અવેલેબિલિટી શું છે. જે અત્યારે ન્યૂઝમાં આપણને એટલી બધી માહિતી પીરસવામાં આવે છે કે વ્યક્તિને પછી ખબર નથી પડતી હોતી કે આમાંથી ખરેખર ઓથેન્ટિક માહિતી કેટલી છે અને ઓથેન્ટિક માહિતી કેટલી નથી, અને જેના કારણે ઘણા બધા કેઓસ થાય છે અને ઘણી બધી એન્ઝાયટી એને કારણે વધે છે. સો પ્રોપર ઇન્ફોર્મેશન આપણે નું આયોજન કરીએ તો એનાથી એને ઘણી બધી રાહત રહેશે. એટેન્ડ ટુ ફિઝિકલ કમ્ફર્ટ, રેકગ્નાઇઝ ધ નીડ્સ ઓફ વલ્નરેબલ ગ્રુપ, એટલે કે જે લોકો બાળકો છે, વડીલો છે, યંગ કપલ્સ છે, એવા જુદા જુદા ફિઝિકલી ડિસેબલ્ડ બાળકો છે, વ્યક્તિઓ છે, એ બધાની નીડ્સ જુદા જુદા પ્રકારની છે. એટલે જે લોકો આવા વલ્નરેબલ ગ્રુપ છે એ લોકોને આપણે આઈડેન્ટિફાય કરીએ અને એ લોકોની નીડને જાણવાનો, સમજવાનો, ઓળખવાનો પ્રયત્ન કરીશું તો આપણે કદાચ એ ગ્રુપને પણ વધારે સાહિત્ય મદદરૂપ થઈ શકશું. પ્રોટેક્ટ પીપલ ફ્રોમ એડિશનલ ટ્રોમા એન્ડ રિમાઇન્ડર્સ, એટલે કે બીજી કોઈ વધારાની કોઈ તકલીફ થતી હોય તો એને પણ આપણે સમજવાનો પ્રયત્ન કરીશું. કમ્ફર્ટ અને કન્સોલ, આપણે આ લોકોને કમ્ફર્ટ અને કન્સોલ કેવી રીતે કરી શકીએ? બી રિસ્પેક્ટફુલ, એટલે કે જ્યારે તમે આ લોકો સાથે વાત કરો ત્યારે બી રિસ્પેક્ટફુલ. તમે તમારી જાતને પહેલા તો સારી રીતે ઇન્ટ્રોડ્યુસ કરો કે તમે કોણ છો, ક્યાંથી આવો છો, કયા ઓર્ગેનાઇઝેશન સાથે સંકળાયેલા છો, અને
તમે કેવા પ્રકારનું કામ કરી રહ્યા છો, કેવા પ્રકારે જે તે વ્યક્તિને મદદ કરવાના છો, એ એક સારી રીતે સારી ભાષામાં એ જો વ્યક્તિને કહેશો તો પણ એનાથી એની ઘણી સારી શરૂઆત થશે. Then listen. Listen, speak calmly with compassion. ખૂબ શાંતિથી ઠંડકથી વાત કરો. Allow plenty of time. ઘણી બધી વાર આપણી પાસે જ સમય નથી હોતો જે આપણા વર્તનમાં પણ દેખાય, એટલે આપણી પાસે પૂરતો સમય છે. એ પ્રકારનું તમારું સમયનું આયોજન હોય, એ પ્રકારનું તમારું બિહેવિયર હોય, એ બહુ જરૂરી છે. ટ્રાય નોટ ટુ લુક અરાઉન્ડ, આજુબાજુ જોયા ના કરો, ડાફોડિયા ના મારો, અને સામેની વ્યક્તિને એવું ખ્યાલ ના આવે કે તમે પોતે જ ખૂબ તણાવમાં છો. ડુ નોટ પ્રેશર ધેમ ટુ ટોક. એમને હંમેશા પુશ ના કર્યા કરો, તમે બોલો બોલો. ગીવ ધેમ ટાઈમ, ચૂપ થઈને એની સાથે બેસો, એને બોલવા માટે તૈયાર થવા દો. એ તૈયાર થશે તો પોતાની વ્યથા માટે, પોતાની તકલીફ માટે, પોતાના દુઃખ દર્દ માટે એ તૈયાર થઈને વાત કરશે. ઇફ દે હેવ દે આર ઇન ટુ વેરી ડિસ્ટ્રેસ, હેલ્પ દેમ ટુ ફીલ કામ એન્ડ ટ્રાય ટુ એન્શ્યોર દે આર નોટ અલોન. ઉનકો એસા મહેસૂસ કરવાઓ કે વો અકેલે નહીં હૈ યે મુશ્કિલ મેં, આપ ઉનકે સાથ હો. અગર આપ યે મહેસૂસ કરવાઓગે તો ઉનકો કાફી મન કો શાંતિ મિલેગી. યે આપકે લિયે બહોત જરૂરી હૈ. તો ઉનકો યે ભી મહેસૂસ હોના બહોત જરૂરી હૈ કે આપ જો આયે હો તો ઉનકો ઠીક સે સુનેંગે, ઉનકી તકલીફ કે બારે મેં જાનેંગે, ઓર ઉનસે જો બન સકે વો મદદ ભી કરેંગે. વો ઉનકો એસા મહેસૂસ કરવાઓ, યે બહોત જરૂરી હૈ. ઓફર સપોર્ટ ટુ પીપલ હુ આર ડિસ્ટ્રેસ ઓર ગ્રીવિંગ. પ્રોવાઈડ અ સેફ એન્વાયરમેન્ટ for people to deal with their grief. Let people tell you what they need. Wo unko jo bhi kehna chahte ho wo kahe. Aisa mahol bhi create karo aur aisa environment create karoge to wo banda khud bolega aapki takleef ke bare mein. Wo bolne se bhi unko kafi rahat milegi. Stay calm and take time with people. Man ko ekdam shant rakho. Support for practical task. This may involve supporting people with their medical needs, financial needs, other needs. Support people's resilience and sense of self-control. Make sure people are informed where and how to access services, especially vulnerable people. Say only what you know. Aapko jo pata hai, wohi cheez boliye. Unko information se bombardment mat kijiye. Aur jo information sahi nahi ho, wo unko pata nahi lagni chahiye. Jo sahi hai information, wohi batayenge, to hi unko fayda hoga. क्योंकि आजकल आपके पास भी व्हाट्सएप के द्वारा बहुत इंफॉर्मेशन आती है, लेकिन वो इंफॉर्मेशन सही है नहीं गलत है वो पहले आप टेलीफोन करके वो जांच लो. वो इंफॉर्मेशन शायद गलत हो सकती है और आप उसको फॉरवर्ड करते रहोगे तो भी कोई फायदा नहीं है. हर एक आजकल मानो कि ऑक्सीजन की जरूरत के लिए, इंजेक्शन की जरूरत के लिए काफी फोन नंबर व्हाट्सएप पे मिलते हैं, तो फोन नंबर पहले चेक कर लो कि सही में वो चल रहे हैं नहीं चल रहे हैं, जाली है कुछ गलत वाले हैं, तो वो पता करके फिर आप वो इंफॉर्मेशन अदर कोरोना के दर्दी को फॉरवर्ड करोगे तो ही बेहतर रहेगा, तो ही आपका काम का कुछ मतलब है. कीप मैसेजेस सिंपल एंड एक्यूरेट एंड रिपीट देम एट प्रॉपर टाइम. एक्सप्लेन द सोर्स एंड रिलायबिलिटी ऑफ इंफॉर्मेशन यू गेव. जैसे मैंने आपको बताया, आपको वो पता होना चाहिए कि वो कैसी चीज है. प्रोवाइड इन्फो ऑन कोपिंग, आप कैसे उसको सामना कर सकते हो उसके बारे में ठीक से इंफॉर्मेशन भी उनको दो. एक्सेस इंफॉर्मेशन ऑनलाइन अबाउट नॉर्मल रिएक्शंस टू एक्सट्रीम स्ट्रेस एंड पॉजिटिव कोपिंग एंड सेल्फ केयर. कोई भी रिएक्शन आएगा, कोई भी ऐसी घटना होगी तो नॉर्मल रिएक्शन तो होगा, दुख होगा, पेन होगा, क्राइंग होगा, वो सब होगा. ये नॉर्मल रिएक्शन है और नॉर्मल रिएक्शन को हर एक को ये व्याज भी है कि वो नॉर्मल रिएक्शन दे. नॉर्मल रिएक्शन इज ओके, बट जब एक्सट्रीम हो जाता है देन इट बिकम्स ज्यादा प्रॉब्लमेटिक हो जाता है. तो एक्सेस इंफॉर्मेशन ऑनलाइन अबाउट नॉर्मल रिएक्शंस टू एक्सट्रीम स्ट्रेस, पॉजिटिव कोपिंग एंड सेल्फ केयर. थिंक अबाउट डिफरेंट कोपिंग ऑप्शंस. हर एक के खुद के एक डिफरेंट कोपिंग ऑप्शन होते हैं. जैसे स्ट्रेस आता है तो हर एक के खुद के वो स्ट्रेस को स्ट्रेस का रिएक्शन देने का, ये स्ट्रेस का सामना करने का हर एक का खुद की एक स्ट्रेटजी होती है. तो हर एक के साथ वो खुद की स्ट्रेटजी क्या है, क्या होती है, उसके बारे में पहले विगत से जानकारी ले लीजिए, फिर उसके बाद वो रिएक्ट करेंगे तो बेहतर रहेगा. थिंक अबाउट डिफरेंट कोपिंग ऑप्शंस और अलग अलग कोपिंग ऑप्शंस क्या क्या हो सकते हैं वो भी आपको पता होना बहुत जरूरी है. आइडेंटिफाई सक्सेसफुल कोपिंग मैकेनिज्म.
जो भी बंदा है उसका सक्सेसफुल कोपिंग मैकेनिज्म वो खुद कैसे इसको सामना करता है वो भी आइडेंटिफाई करना बहुत जरूरी है. क्रिएटिवली अडेप्ट देयर नॉर्मल कोपिंग स्ट्रेटजीज टू सोशल आइसोलेशन कंडीशंस. अंडरस्टैंड पॉसिबल नेगेटिव कॉन्सिक्वेंसेस. मेक कॉन्शियस चॉइसेस अबाउट हाउ दे कैन कोप. उनको मदद करो कि उनके पास काफी स्ट्रेटजीज है उसमें से कौन सी स्ट्रेटजी उसके लिए बेहतर रहेगी वो चुनने में भी आप मदद कर सकते हैं और उससे वो अपने आप को स्ट्रेस फ्री कर सकता है या तो स्ट्रेस से अपने आप को काफी दूर कर सकता है. कनेक्ट विथ सोशल सपोर्ट. पीपल रिकवर मोर क्विकली व्हेन दे आर कनेक्टेड टू फैमिली एंड फ्रेंड्स. ये हमें सोशल डिस्टेंसिंग रखने का बोला है कोरोना में जरूरी है लेकिन वो मेनली फिजिकल डिस्टेंस के बारे में है. एक दूसरे के साथ आप टेक्नोलॉजी के द्वारा कनेक्टेड रह सकते हो उसमें आप उनकी मदद कर सकते हो. अगर कनेक्टेड रहेंगे तो एक सेंस ऑफ सेल्फ वर्थ वेलबींग कॉन्फिडेंस आएगा और एक होप या तो आशा का एक आशा दिखेगी. द शेयरिंग ऑफ एक्सपीरियंसेस कंसर्न एंड इन्फ्लुएंस. दे विल बी एबल टू शेयर देयर एक्सपीरियंसेस कंसर्न एंड they will exchange informations, making sense of what has happened. A degree of normality will be able to establish participation in problem solving and supporting others. It is especially important in the context of social distancing to support people to connect with their natural support networks, including their loved ones, friends, and even communities. So, ये आप टेक्नोलॉजी के द्वारा उनकी ये मदद कर सकते हैं कि ये अपने आप को दूसरों के साथ इस प्रकार से कनेक्ट कर सके. एजुकेट अबाउट नॉर्मल रिस्पॉन्सेस. इट इज इंपॉर्टेंट टू अंडरस्टैंड दैट मोस्ट कॉमन रिस्पॉन्सेस एंड रिएक्शंस टू इमरजेंसीज सो दैट यू कैन हेल्प पीपल टू अंडरस्टैंड नॉर्मलाइज रिएक्शंस. एंड व्हाट आर द की मैसेजेस. इट्स नॉर्मल फॉर पीपल टू हैव स्ट्रांग इमोशंस. अगर आपको ज्यादा रोना आता है बहुत दुख होता है तो ये कॉमन है नॉर्मल है. इंटेंस जो इमोशंस हैं वो आएगी और चली भी जाएगी. पीपल विल हैव अ रेंज ऑफ रिएक्शंस एंड नीड टू नो दैट देयर इज नो राइट और रॉन्ग. ये सही है ये गलत है ये ज्यादा है ये आपको बहुत दुख हो रहा है ऐसा नहीं है. हर एक के खुद के एक रिएक्शन होते हैं. वो रिएक्शन को समझना एज अ थेरापिस्ट या तो हम किसी की मदद कर रहे हैं तो हमारे लिए जानना बहुत जरूरी है कि रिएक्शन की रेंज होती है. किसी को दुख बहुत ज्यादा होता है किसी को दुख कम होता है कोई ज्यादा रोता है कोई ज्यादा दिखाता है अपने को तो उससे वी आर ओके. उसको जज नहीं करना है. जज करेंगे तो आपका रिएक्शन बदल जाएगा. तो उसको जज किए बिना आप उनको सुनिए उनको उनकी तकलीफ के बारे में ध्यान देंगे तो भी उनको काफी राहत मिलेगी काफी आसानी रहेगी उनको प्रॉब्लम को सॉल्व करने की. कुछ टिप्स है उसको आप अच्छी तरह से COVID-19 में इस्तेमाल कर सकते हैं. अगर आप किसी को अगर आपके पास कोई बंदा आता है कि जिसको कुछ ना कुछ साइकोलॉजिकल डिस्टर्बेंस है वो अपनी तकलीफ के बारे में बता रहा है अपने आजू बाजू इर्द गिर्द जो हो रहा है अगर उसके बारे में बता रहा है तो आप उसको पहले ध्यान से सुनिए फिर आप कुछ उनको टिप्स दे सकते हैं. जैसे नॉर्मलाइज स्ट्रॉन्ग इमोशंस इमोशनल रिएक्शंस एंड देयर एडेप्टिव रोल इन टाइम्स ऑफ क्राइसिस. आपको उनको एम्फसाइज करना है कि उन लोगों को ठीक से सोना है ठीक से खाना खाना है. अगर ये कहेंगे तो उनकी समझ में नहीं आएगा लेकिन अगर आप ऐसा कहेंगे कि अगर आप ठीक से सोएंगे या ठीक से खाना खाएंगे तो उससे आपका इम्यून रिस्पॉन्स अच्छा होगा. इससे अगर आप आपको खुद को कोरोना नहीं है लेकिन आपकी कोरोना होने की संभावना भी इसको इससे कम हो जाएगी. अगर आपका एक्सपोजर होता है दूसरे कोरोना वाले मरीज से लेकिन अगर आपकी इम्यूनिटी अच्छी होगी तो आपको कोरोना इतना ज्यादा खराब स्थिति वाला नहीं होगा और आप अच्छी तरह से उसको कोप अप कर पाएंगे. आप कोरोना में से अच्छी तरह से बाहर भी आ पाएंगे. अगर आपको उसको समझाना है तो इसीलिए आपको उसको समझाना पड़ेगा कि आपको नियमित ठीक से खाना खाना है ठीक से अपना रूटीन बनाना है ठीक से रेगुलर एक्सरसाइज करनी है. ये तीन चीजों पर अगर आप कॉन्सेंट्रेट करेंगे तो उससे आपका इम्यून रिस्पॉन्स अच्छा होगा आपको कोरोना को बात करने में ज्यादा सहूलियत रहेगी. अगर आपको कोरोना नहीं हुआ है लेकिन अगर आपका एक्सपोजर है अगर आप बाहर जाते हैं किसी को मिलते हैं अगर दूसरे किसी को कोरोना है तो आपको कोरोना कैसे नहीं हो तो इसके लिए भी आपकी इम्यूनिटी अच्छी होना वो बहुत जरूरी है. तो आपका खाना पीना आपका स्लीप आपका रेगुलर एक्सरसाइज ये होना बहुत जरूरी है. दूसरी चीज जो मेन इंपॉर्टेंट चीज है जो हमें स्ट्रेस देती है हमें दूसरों को क्या कहना है कि जैसे
मीडिया वालों को तो अपना टीआरपी पे कॉन्सेंट्रेट करना है, लेकिन अगर हम पूरा दिन अगर कोरोना के बारे में ही सुनेंगे, न्यूज़पेपर में हम कोरोना के बारे में ही पढ़ेंगे, तो क्या होगा कि हमारे दिमाग में सिर्फ कोरोना कोरोना ही चलेगा, उससे हमारा स्ट्रेस बढ़ेगा। तो हमें जो जिनको तकलीफ है उनको ये कहना है कि आपको अपने आप को ये मीडिया से या तो न्यूज़पेपर से लिमिटेड करना है, या तो आपको न्यूज सिर्फ एक ही जो चैनल एक रिलेटिवली न्यूट्रल न्यूज दिखाती है ऐसी एक चैनल को 10 या 15 मिनट से ज्यादा नहीं देखना है, न्यूज़पेपर भी आपको बहुत नहीं देखना है। आजकल न्यूज़पेपर वैसे भी कुछ नहीं आ रहा है, अगर आप नहीं पढ़ेंगे तो भी कुछ फर्क नहीं पड़ने वाला, तो न्यूज़पेपर को भी मत पढ़िए, या तो जो अपना चाहिदा न्यूज़पेपर है उसको 5-10 मिनट पढ़ लीजिए, उससे ज्यादा उसके पास उसको टाइम नहीं दीजिए। अगर ये सेंसरशिप करेंगे तो आपका दिमाग शांत रहेगा, आपको कोरोना के लिए जो चिंता रहती है, दुख भय रहता है, वो चला जाएगा। तो आप जिसके साथ काम कर रहे हैं, जो डिस्ट्रेस में है, उनको ये कहना है कि आपको थोड़े समय के लिए ये मीडिया से संन्यास ले लेना है, थोड़े समय के लिए व्हाट्सएप में से ऐसे कोई भी न्यूज नहीं पढ़ने हैं जो कोरोना को लेके है, क्योंकि कोई भी इंफॉर्मेशन, इतनी ज्यादा इंफॉर्मेशन का बॉम्बार्डमेंट होता है कि हमें पता नहीं चलता कि कौन सी इंफॉर्मेशन सही है, कौन सी गलत है, किस इंफॉर्मेशन का मुझे इस्तेमाल करना है, किस इंफॉर्मेशन का मुझे इस्तेमाल नहीं करना है। तो आप जिसके साथ काम कर रहे हो उसको ये सब कहना समझाना बहुत जरूरी है, ये आपके लिए भी उतना ही जरूरी है। हमारे डेली रूटीन में हम योगा या मेडिटेशन या तो अपनी कोई भी पसंदीदा चीज जिससे आप अपने मन को शांत रख सको उसको शामिल कर लेना अपने रूटीन में, ये बहुत जरूरी है। यूज टेक्नोलॉजी टू कीप इन टच विद फ्रेंड्स एंड फैमिली मेंबर्स, ताकि आप उनके संपर्क में रहेंगे, संपर्क में रहेंगे तो हम बेसिकली वी आर सोशल एनिमल, अगर हम लोगों से दूर हो जाते हैं तो उससे हमारा स्ट्रेस बढ़ता है, तो अगर हमें ये स्ट्रेस नहीं बढ़ाना है तो वी नीड टू बी इन टच विथ ऑल दोज पीपल, अगर हम उनके टच में रहेंगे तो ही हमें मन को बहुत शांति मिलेगी, सुकून मिलेगा। लेकिन हमें सोशल डिस्टेंस का पालन करना बहुत जरूरी है, और ये हम टेक्नोलॉजी के द्वारा उसका पालन भी कर सकते हैं और उनके साथ भी रह सकते हैं, तो इसका हमें बहुत लेजिटिमेट इस्तेमाल करना भी इतना ही जरूरी है। कीप डिस्ट्रैक्टेड एंड ऑक्यूपाइड इन प्लेजरेबल एक्टिविटीज एंड हॉबीज, अपने आप को जो तनाव देती है वो चीजों से दूर रहना है, और जिसमें मजा आता है, अपने को जो चीज अच्छी लगती है वो चीज पे हमें काफी समय देना है, ध्यान देना है। अगर लॉकडाउन जैसी स्थिति है, आप घर पे अकेले हैं, तो अपनी जो भी हॉबीज हैं जिनको आप काफी समय से टाइम नहीं दे पा रहे हैं, अगर उनके ऊपर टाइम देंगे तो उससे आपका स्ट्रेस बहुत कम होगा। तो आप जिसके साथ काम कर रहे हैं उनको सबको ये दिस आर द पार्ट ऑफ फर्स्ट डे, तो इसको हमें इस्तेमाल करेंगे तो हमें ये उनका डिस्ट्रेस ज्यादा नहीं होगा तो उससे फायदा होगा। एंड प्रैक्टिस डीप ब्रीदिंग एक्सरसाइज, घर पे एक एक अच्छे कोने में आप बैठिए, आप पूरा ध्यान अपने सांस के ऊपर केंद्रित करिए, जैसे आप सांस ले रहे हैं और बाहर निकाल रहे हैं, अगर उसके ऊपर फोकस करेंगे और पूरा डीप ब्रीदिंग करेंगे तो उसके उससे मन की एंग्जाइटी, चिंता और एक प्रकार का भय, फियर, वो दूर हो जाएगा, उससे काफी फायदा होगा। एंड एंगेज योर सेल्फ इन टू पॉजिटिव सेल्फ टॉक, कि पॉजिटिविटी की आप सेल्फ टॉक करोगे तो उससे फायदा होगा, कि जो हो रहा है वो दुनिया में 2-5% लोगों से ज्यादा लोगों को ये तकलीफ नहीं हो रही है, लेकिन हम पूरा मीडिया देखते रहेंगे, पूरा न्यूज़पेपर पढ़ते रहेंगे तो हमें लगेगा कि मुझे छोड़ के या तो मुझे फैमिली को छोड़ के बाकी सबको सब तकलीफ है, लेकिन ऐसा नहीं है। जिनको तकलीफ नहीं है ऐसे लोग बहुत ज्यादा है, 90% पीपल जिनको तकलीफ नहीं है, कुछ भी तकलीफ नहीं है, लोग कोरोना से नहीं मर रहे हैं लेकिन उसके भय से काफी लोग परेशान हो रहे हैं, अगर हम इसको पर फोकस करेंगे तो बहुत फायदा होगा। तो हमारे ग्रुप को सबका ये एक एक कर्तव्य होना चाहिए कि हम सब जिनको कोरोना नहीं हुआ है, हम जिसको मन में डर है हम उनके साथ बातें करेंगे तो उनको काफी फायदा, सुकून मिलेगा, तो हमें उसके ऊपर थोड़ा बहुत फोकस करना चाहिए। मैं थोड़े बहुत केस भी ले लेता हूं जिससे आपको ये भी समझ में आएगा कि कैसे किन प्रकार के लोग हमारे पास आ रहे हैं, ताकि आप जब ये साइकोलॉजिकल फर्स्ट एड का काम कर रहे हैं या तो करना चाहते हैं, या तो ये आपके आजू बाजू किसी को भी इस प्रकार की तकलीफ है, तो आप किस प्रकार के उनके साथ बात कर सकते हैं, वो भी आपकी बहुत थोड़ी बहुत समझ में आ जाएगा। एक फीमेल है, हाउसवाइफ है, उनको मन में डर है
कि मेरे फैमिली में किसी को डर हो, किसी को कोरोना हो जाएगा, तो वो अपने फैमिली मेंबर्स को किसी को बाहर नहीं जा रही है, अपने हस्बैंड को भी वो काम करने के लिए नहीं जाने दे रही है। वो कहती है उसका हस्बैंड पुलिस में है, लेकिन वो कहती है कि वो जब भी काम से वापस आता है तो उसको फोर्सफुली वो कहती है नहा लो, और उसको मन में बहुत डर रहता है। तो शी वॉज इनटू सीवियर एंग्जाइटी, बहुत चिंता रहती है। तो हस्बैंड मेरे पास ये केस लेके आए थे कि ये मेरी वाइफ को हम क्या करें, कैसा करेंगे तो उसको फायदा होगा। तो उसके लिए भी आप उसके साथ, वो बहन के साथ बात कर सकते हो, उसको साइंटिफिक नॉलेज दिलवा सकते हो, तो उससे उनको मन को शांति मिल सकती है। एक केस है, फीमेल 35 है, हस्बैंड हैज डेवलप्ड कोरोना एंड ही इज एडमिटेड टू हॉस्पिटल। अब वाइफ को घर पे डर है कि अगर उसको कोरोना हो जाएगा तो वो हस्बैंड वापस आएगा या नहीं आएगा, और उसको एक 5 साल का बच्चा भी है। तो फीमेल इज इन लॉट्स ऑफ डिस्ट्रेस, तो उसके साथ बात करेंगे तो शायद उसको सुकून मिलेगा। अब क्या हुआ कि वो हस्बैंड का डेथ हो गया, नाउ शी इज अलोन, शी इज लोनली। वो 10 दिन में उसने तो रियलिटी एक्सेप्ट कर ली, लेकिन उसका बेटा वो उसके भाई के घर पे था, तो वो फीमेल चाहती थी कि बेटे को कैसे बताए कि ये उसका बाप वो मर गया है। दिस अ रियल प्रॉब्लम। ऐसा फोन मेरे पास, मेरे सामने आया था, वो रिलेटिव्स में पूछ रहे थे कि आप बच्चे को कैसे बताए क्या नहीं बताए। सही में आपके पास भी ऐसे प्रॉब्लम आएंगे तो क्या करेंगे? तो हमें बहुत समय देना है, शांति देनी है। वो माँ ही बेटे को बताएगी कि ऐसा हुआ है, ऐसी चीज हुई है। उसकी एज के हिसाब से हमें डेथ को एक्सप्लेन करना है। जैसे बड़ों में डेथ को एक्सप्लेन करते हैं, जैसे बच्चों में डेथ को एक्सप्लेन नहीं करेंगे। तो डेथ को एक्सप्लेन करने की भी हर एक उम्र के साथ हर एक सिस्टम होती है, उसको हम ठीक से सीखेंगे, समझेंगे, तभी हम उसको एक्सप्लेन कर पाएंगे। तभी वो ज्यादा उस समय के लिए, घटना तो बहुत बड़ी है, बहुत पीड़ादायक है, लेकिन उसको हमें थोड़ी बहुत धीरे धीरे वो पीड़ादायक चीजों को हम कहेंगे तो उसके लिए आसान रहेगा। तो ऐसे कई मुश्किल चीजें हमारे दौरान अभी आ रही है। एक स्टाफ नर्स है, उसका फोन आया था कि मैं कोरोना में काम कर रही हूं तो बहुत तकलीफ हो रही है अब, तो क्योंकि मैं बहुत डेथ को देख रही हूं, हर रोज कोई यंग लोग मरते रहते हैं, तो क्या करें, अभी बहुत चिंता हो रही है कि मेरा बच्चा 6 साल का है, अगर मैं जाऊंगा घर पे तो उसको कोरोना हो जाएगा, मेरे फैमिली मेंबर्स को कोरोना हो जाएगा। फिर हमने उसको सब कुछ पता है, क्योंकि आज तक उसने सब लोगों को मदद किया था, सब लोगों को इन्फॉर्म किया था कोरोना के बारे में, कोरोना क्या है वो सबको इन्फॉर्म किया था, उसको भी पता है। लेकिन आज वो हिल गया है, आज वो सिर्फ बात करना चाहता था कि मैं किसी के साथ बात करूं ताकि मुझे मेरे मन को शांति मिले, सुकून मिले। अगर बंदा हेल्थ प्रोफेशनल है, उसको काफी चीजों के बारे में पता है, लेकिन वो मन को हल्का करना भी चाहता है। तो वी नीड टू गिव देम टाइम, वी नीड टू गिव देम, वी नीड टू टॉक टू देम, वी नीड टू लिसन टू देम, एंड दैट विल गिव देम सोलेस। उससे उसके मन को शांति मिलेगी, एकदम राहत मिलेगी, ऐसा हो सकता है। इफ ही वॉन्ट्स टू टॉक फ्रिक्वेंटली, तो हमें फ्रिक्वेंटली उसको टाइम देना चाहिए। हम अगर उसको आराम से टाइम देंगे तो वो मन को शांति मिलेगी, वो फिर से, क्योंकि कोरोना वाला काम तो करना ही है, तो वो मन को शांति मिलेगी, तभी ये काम वो आराम से कर पाएगा। ओल्ड एज वाले का भी प्रॉब्लम होते हैं, हस्बैंड एंड वाइफ दे आर इनटू 60+, दे आर वरीड, दे आर नॉट गोइंग आउट, मन में डर है कि बाहर निकलेंगे और कोरोना हो जाएगा तो, और कोई करने वाला नहीं है, बच्चे प्रदेश में है, रात को नींद नहीं आ रही है, दवाई कैसे लाएंगे, अगर जरूरत पड़ेगी तो हॉस्पिटलाइज कैसे होंगे, रूटीन चीज घर पे नहीं है तो कैसे करें। तो हमें, हमारे से हो सके जो भी सामाजिक संस्था है, अब उनकी भी मदद ले सकते हैं, और उनको कैसे सुकून दिलवा सकते हैं, कैसे शांति दिलवा सकते हैं, वो सब भी कर सकते हैं। हमें यहाँ पे सोशल सपोर्ट भी करना है, फिजिकल सपोर्ट भी करना है, उनके मन से डर को भी भगाना है कि आप घर पे रहेंगे, अगर हर चीजों का आप ठीक से पालन करेंगे तो आप कोरोना से अपने आप को दूर रख पाएंगे। ऐसा नहीं कि सबको होगा, लेकिन अगर आप उसके रूल्स रेगुलेशन को फॉलो करेंगे तो आप 100% इससे अपने आप को बचा सकते हैं। सर, आई विल ऐड वन केस हियर एज यू आर डिस्कसिंग केस स्टडीज। मैंने रिसेंटली, मैं मेरी ही एक फ्रेंड का केस यहाँ बताना चाहूंगी। उसके पूरे परिवार को कोरोना हो गया था। अब शी वॉज द ओनली वन जिसको कोरोना नहीं हुआ था, तो उसने काफी टेक केयर किया, सब हॉस्पिटल में थे,
सबको वापस मैंने अच्छा हो गया, फिर घर आ गए। फिर दूसरे दिन उसके घर के बाजू में जो रहते थे उनको कोरोना हुआ था, वो गुजर गए। डिस्कसिंग अबाउट दिस पर्टिकुलर फैक्ट के ऐसे हुआ है कोरोना एंड ऑल, एंड सडनली शाम को पता चला कि जिसके साथ डिस्कस किया, सॉरी, तो वो माने वो नो लेडी भी गुजर गई। शी माने जिसके साथ डिस्कस किया वो दूसरे ही दिन, माने उसको 2% कोरोना डिटेक्ट हुआ था, फिर भी वो लेडी गुजर गई। अभी शी वॉज अंडर सो मच ऑफ ट्रॉमा एंड शॉक, और अब उसको ऐसा विचार आने लगा है कि मेरा हस्बैंड अच्छा होके घर आ गया है, और फिर भी अगर वो उसकी मौत हो गई तो शी इज कॉन्स्टेंटली अंडर दिस फियर एंड एंजाइटी। एंड शी रैंग मी समवेयर अराउंड रात को 11 बजे फोन किया था। तो एज यू आर डिस्कसिंग इसमें हम क्या कर सकते हैं एज अ पर्सन, लेमैन, कॉमन मैन क्या कर सकता है, तो आई जस्ट केप्ट ऑन लिसनिंग टू हर फॉर ऑलमोस्ट 30 मिनट्स। जो भी बोलना था उसको, जो भी फीलिंग्स थी उसने सब मुझे बताया, उसको सोशली कितना प्रॉब्लम हुआ कि हॉस्पिटल में कैसे वो लेके गई, एवरीथिंग शी केप्ट ऑन टेलिंग मी। आई वॉज पेशेंटली लिसनिंग टू हर, एंड इन द मॉर्निंग शी टोल्ड मी दैट शी फील्स बेटर। तो मुझे लगता है ये जो बातचीत करने की जो प्रक्रिया है वो काफी हद तक काम कर जाती है। अगर आप पेशेंटफुली ऐसे लोगों को सुनते हैं तो दे रियली फील कुछ आउटलेट मिल जाता है, एंड दे रियली कैन नो कम बेटर। तो अब वो थोड़ी माने स्टेबल है, और फिर उसको अगर हम तब बताएं कि अब तुम ये ब्रीदिंग एक्सरसाइज कर लो या तुम नो कुछ और माने हेल्प ले लो, तो शायद वो तैयार भी हो जाएगी। बट मुझे लगता है कम्युनिकेशन करना बहुत जरूरी है कि हम लोगों से बातें करें, उनको मोटिवेट करें जितना हो सके उतना, तो वो अपना और अपने परिवार का ध्यान रख सकते हैं। तो ये बहुत ही रीसेंट केस है, और उसके पूरा माने उसका इनलॉज का परिवार भी पूरा कोरोना ग्रस्त हो चुका है, बट शी इज मैनेजिंग समहाउ। राइट राइट राइट। तो इम्पोर्टेंट चीज है कि हमें ये नहीं करना है कि आ तुम्हारा विचार खोटो छे, आ बात खोटी छे, हवे कहीं ना थाय, आउ तुम्हारे थी ना कहवाय। हम ऐसा नहीं कहेंगे कि ये तेरी सोच गलत है, अब तुझे मेडिकली कुछ भी नहीं होने वाला है, डॉक्टर ने बोला है कि कुछ भी नहीं होगा। हमें ऐसा नहीं कहना है, हमें उसको ध्यान से सुनना है। उसकी जो भी गलत फहमियां अगर हैं, अगर आपको लग रही है टेक्निकली, तो उसको धीरे धीरे से संभाल के उसको कहना है। नहीं तो क्या होगा कि वो आपकी बात सुनेंगे लेकिन आपकी बातों पर भरोसा नहीं करेंगे, तो दूसरी बार आपके साथ बात नहीं करेंगे। तो एक ट्रस्टिंग रिलेशनशिप डेवलप होना वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो हमें प्राइमरी फर्स्ट एड अगर देनी है तो हमें एक ट्रस्टिंग रिलेशनशिप डेवलप करना पड़ेगा। जैसे आपने उसके साथ उसको 30 40 50 मिनट उसके साथ आराम से बात की, वो वेंटिलेशन से भी वो औरत को काफी सुकून मिला, शांति मिली कि ठीक है, वो उतना खराब नहीं होगा, वो एक एक भरोसा आएगा, तभी वो अपने आप को एक शांति से रख पाएगी, नहीं तो वो एंग्जाइटी में आ जाएगी, उसको साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम बहुत ज्यादा हो सकता है। पाया है कि काफी लोग ऐसे हैं जो उनको सलाह देते हैं ना, तो फिर चिढ़ जाते हैं क्योंकि उनको सब लोग सलाह देते हैं, तो उन्हें सलाह नहीं चाहिए, उन्हें चाहिए कि वो कुछ बोले और कोई सुन ले। सही बात है, ये सलाह नहीं है। हमें अगर ये फर्स्ट एड करते हैं तो इसमें बेसिकली प्रॉपर लिसनिंग इज इम्पोर्टेंट। लिसनिंग में ये कहे कि हमें हमें उसको लगना चाहिए कि हम उसकी बात सुन रहे हैं। जैसे गुजराती में हम कहते हैं कि होकारो भणवो, हाँ हाँ, तो ऐसा कहना वो भी इतना ही इम्पोर्टेंट है ताकि उसको पता भी चले कि जो भी हो रहा है उसको बारे में हम चिंतित है, वी आर वरीड अबाउट दैट प्रॉब्लम्स। अगर ये बताना भी उतना ही जरूरी है तभी उसको ये मन को शांति मिलेगी, सुकून मिलेगा। जैसे आपने 30-40 मिनट दी, अगर आप दूसरी बार भी उसको बात करेंगे तो उसको लगेगा कि नहीं, यू आर रियली इंटरेस्टेड इन हर प्रॉब्लम्स, उसको सुलझाने में आपको रस है, तभी उसको उसको अच्छा लगेगा और उससे उसका फियर चला जाएगा। प्रॉब्लम और कुछ नहीं है, ये फियर चला जाएगा तो भी काफी प्रश्न हल हो जाएंगे। वेरी वेल डन। एक दो और केसेस ले लूं। बेसिकली 38 इयर्स ओल्ड फीमेल हाउसवाइफ है, कंप्लेन ऑफ एक्सेसिव हैंड वॉशिंग अबाउट 50 टाइम्स अ डे, वीपिंग एवरी सरफेस ऑफ हाउस एवरी 2 आवरली, और उसके मन में वही डर है कि अगर मैं सीख से साफ नहीं करूंगी तो ये कोरोना के वायरस आ जाएंगे। स्पेंड्स ऑलमोस्ट ऑल डे इन दिस एक्टिविटीज, नो टाइम लेफ्ट टू मैनेज हाउसहोल्ड कोर्स एंड और स्पेंड टाइम विद द फैमिली, हैज नॉट स्टेप्ड आउट ऑफ द हाउस
even in last year. Does not want husband to leave the job either. Often results in fights with family members, disturbed sleep, irritable mood if she doesn't wash or clean. Preferred cleanliness from childhood. उसका बेसिकली एक ओसीडी करके बीमारी है कि जिसमें काफी लोगों को मन में ये विचार आता है कि ठीक से साफ नहीं हुआ तो उसको साफ रिपीटेडली साफ करना. लेकिन ये काफी लोगों को ये बीमारी जो बीमारी के स्वरूप में नहीं थी, जो उनका स्वभाव था, वो स्वभाव को बीमारी के स्वरूप में टर्न हो गई, ट्रांसलेट हो गई. ऐसे कई लोगों को भी देखने मिला है कि जो पहले उनके मन में सिर्फ विचार था, अब तो उनको मन में ये डर भी बैठ गया कि अगर मैं ठीक से नहीं करूंगी तो कोरोना हो जाएगा. तो एक प्रकार की बीमारी भी काफी लोगों को बढ़ गई है, ये हम आजकल देख रहे हैं. 64 years old female housewife, उसकी यंगर सिस्टर वो बॉम्बे में है और उनका देहांत हुआ कोरोना की वजह से और वो फ्यूनरल में नहीं जा सकी. तो मन में गिल्ट है कि मैं जा नहीं पाई, उससे काफी मूड लो रहता है, उदासीनता रहती है, छोटी छोटी बातों में चिड़चिड़ापन बढ़ गया है, रोना भी बहुत आता है, ठीक से रात को सो भी नहीं पा रही है. तो फैमिली पूछती है कि व्हाट कैन वी डू टू हेल्प हर, व्हाट शुड वी डू व्हेन शी डजंट ईट, वो ठीक से खाना नहीं खाती है, क्या करें, शुड वी बी कंसर्न, हाउ डू वी गेट हर टू टॉक टू अस, हम उसे कैसे बात कर सके, डज शी नीड्स मेडिकेशन फॉर स्लीप. तो कभी कभी क्या होता है कि अगर ये मन में गिल्ट है तो अगर ठीक से उनको समय देके उनके साथ बात करेंगे तो शायद उससे उनको आसानी रह सकती है. अगर वो फिर भी ठीक नहीं हो रही है तो शायद ये बीमारी की ओर जा रही है, शायद डिप्रेशन की ओर जा रही है, तो उनको हमें किसी स्पेशलिस्ट के पास, साइकेटिस्ट के पास हम भेज भी सकते हैं. तो हमें पूरा जज भी करना है कि ये सिर्फ हमारे से होता है या नहीं होता है. अगर हमको लगे कि हमारे से ये नहीं होने वाली चीज है तो हमें हायर अथॉरिटी को रेफर कर दे ताकि वो पेशेंट के लिए, उसके रिलेटिव के लिए वो बेहतर रहेगा. तो हमें ये भी ध्यान रखना है कि हमारे लिमिटेशंस क्या है. अगर हमारा लिमिटेशन, हमारे रोल यहाँ सिर्फ फर्स्ट एड देने का है, उससे ज्यादा हमारा रोल नहीं है. उससे ज्यादा जो काम आएगा वो काउंसलर्स का, या तो साइकोलॉजिस्ट का आएगा या तो साइकेट्रिस्ट का आएगा. हमें ये रोल पे बहुत ध्यान रखना है. और सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो ये है कि हम भी, जो लोग हम फर्स्ट एड दे रहे हैं, जो काउंसलर है, साइकोलॉजिस्ट है, तो ले पर्सन है, अगर हम हमारे आसपास बहुत मौत को देख रहे हैं, बहुत लाशों के बारे में सुन रहे हैं, बहुत लोगों की तकलीफ के बारे में सुन रहे हैं, तो उससे हमें भी तकलीफ हो सकती है. मुझे साइकेट्रिस्ट को भी तकलीफ हो सकती है. तो ये दौरान हमें क्या करना है, अगर ये ध्यान नहीं रखेंगे तो ये इससे हमें तकलीफ हो सकती है. यहाँ पे मैं मेरा प्रेजेंटेशन खत्म कर रहा हूं. मेरा वीडियो चालू है, मेरी वॉइस चालू है. So the platform is open for questions. You can ask me questions. शायद मेरा वीडियो शायद नहीं चालू है, मैं देख लेता हूँ, लेकिन मैं सुन सकता हूँ. Your video is off. या मेरा वीडियो ऑफ हुआ है, मैं देख लेता हूँ. Please. तो कोई अगर क्वेश्चन पूछना चाहता है तो प्लीज कम फॉरवर्ड. आप अपना माइक अनम्यूट करके क्वेश्चन पूछ सकते हैं. सर आई हैव वन क्वेश्चन. दिस a lot of people they have this two three no psychological issue. ek to ek prashna ye hai ki agar mere ghar mein kisi ko corona ho gaya hai aur maine uski madad ki, usko treatment karne ki koshish ki, sab kuch kiya, par shayad kuch aisa hua aur main usko bacha nahi sakti hu ya nahi kar pai aur wo guzar gaye wo insaan, to there is a guilt feeling ke meri wajah se ये मैंने ठीक से कुछ माने गड़बड़ कर दी, मैंने ठीक से उसको ट्रीटमेंट नहीं दिलाया तो इसलिए शायद इसकी मृत्यु हो गई. एंड दैट इज ऑल्सो बॉम्बार्डेड बाय द सोसाइटी, के सामाजिक लोग भी ऐसा ही कहते हैं आपने इस हॉस्पिटल में क्यों डाल दिया, उसमें क्यों डाल दिया. अब वो इंसान तो गुजर गया है, देर इज लॉट ऑफ पेन के हमारा खुद का माने एक रिलेटिव या स्वजन घर से गुजर गया है. ऑन टॉप ऑफ दैट देर इज अ गिल्ट फीलिंग कि मेरी वजह से शायद ये इनकी मौत हो गई. तो ऐसे लोगों को हम उनकी कैसे हेल्प कर सकते हैं?
बेसिकली अगर हम उनको ठीक से सुनेंगे, उन्होंने क्या क्या कोशिश की है, वी कैन आस्क देम कि आपने क्या क्या किया, उसको आप ऐसा हो तो लिख दो। अगर वो लिखेंगे तो उनकी समझ में आ जाएगा कि मैंने जो कोशिश की है वो काफी कोशिश की है। या तो जो भी नॉर्मल लोग कोशिश करेंगे वो इतनी कोशिश तो करेंगे, तो पहले तो वो शायद लिखेंगे तो उनको पता चल जाएगा कि भी मैंने उनको हॉस्पिटल ले गया, ये किया ये किया ये किया ये किया ये किया ये किया, तो ये सब किया। फिर अब तो उसको पता लग जाएगा कि मैंने जो किया है वो काफी कुछ है। दूसरा हम ये कह सकते हैं कि देखो जो डॉक्टर है कार्डियोलॉजिस्ट है उसका भी हार्ट अटैक से डेथ हो सकता है, काफी लोगों का डेथ हो सकता है, क्योंकि कुछ चीजें जैसे जन्म और मरण मृत्यु वो हमारे हाथ में नहीं है। डॉक्टर्स के भी रिश्तेदार की देहांत होती है। अगर हम ऐसे कई दो तीन एग्जाम्पल्स भी साथ में देंगे तो शायद उससे उनकी गिल्ट कम होगी और टाइम पैसेज ऑफ टाइम भी उसकी गिल्ट दूर करेगा। जैसे और भी बातें करते रहेंगे और भी सेशंस शायद चालू रखेंगे तो शायद उनकी गिल्ट कम हो जाएगी। तो दूसरा एक क्वेश्चन ये है कि ये लोग माने जिन लोगों ने कोरोना का पूरा देखा है माहौल अपने घर में या फिर आजू बाजू में, काफी मौतें देखी हैं, हॉस्पिटल में काफी केसेस देखे हैं, उस टाइम पे तो वो सब काम कर लेते हैं, उनका सब अच्छे से हो जाता है, घर पे आ जाते हैं, सब लोग ठीक भी हो जाते हैं, बट वंस एवरीथिंग इज ओवर फिर उनको डर लगता है, फिर वो लोग नॉर्मली काम नहीं कर पाते हैं। तो देयर इज अ पोस्ट ट्रॉमेटिक इफेक्ट आफ्टर दैट इंसिडेंट इज ओवर। तो ऐसे लोग जो होते हैं उनकी संख्या बढ़ रही है, तो अगर आप हमारे आजू बाजू हमें ऐसे लोग मिले जो एक पूरे ट्रॉमेटिक इंसिडेंट से गुजर चुके हैं, उसको फेस कर लिया है, तब उसको सब ठीक था, पर अब फेस करने के बाद जब सिचुएशन एक्चुअली नॉर्मल हो गई है तो अब वो नॉर्मली बिहेव नहीं कर पा रहे, तो हम ऐसी सिचुएशन में उनकी कैसे हेल्प करेंगे? बेसिकली दिस इज वेरी कॉमन कि इट्स अ नोन एज बर्नआउट काइंड ऑफ थिंग्स, बर्नआउट सिंड्रोम करके है कि जैसे काम करते करते खुद बर्नआउट हो जाते हैं कि ये क्या इतनी मौत देखी है कि जिंदगी में कुछ बचा ही नहीं है, पैसा है फिर भी कुछ मिल नहीं रहा है, तो पैसा इज नॉट वर्किंग, रिलेशनशिप इज नॉट वर्किंग, एवरीथिंग इज नॉट वर्किंग, तो व्हाट इज द फन ऑफ लाइफ, जिंदगी का क्या मतलब, क्योंकि उन्होंने काफी लोगों को पैसे इवन विथ मनी कि वेंटिलेटर नहीं मिल रहा है, ऑक्सीजन नहीं मिल रहा है, रिलेशनशिप काम नहीं आ रहा, हॉस्पिटल में एडमिशन नहीं मिल रहा है, ऐसे कई लोगों को देखता है, तो बंदा जो काम कर रहा है उसको बर्नआउट होगा। तो जो लोग इसमें काम कर रहे हैं वो सबको अपने खुद के रिसोर्सेज पे बहुत ध्यान देना है। अगर मैं कोरोना में काम कर रहा हूं या तो मैं ऐसे कोई भी इमरजेंसी वाली सिचुएशन में काम कर रहा हूं, तो मुझे अपने आप पे बहुत ध्यान देना पड़ेगा, मुझे अपने आप के रिसोर्सेज को, जैसे मुझे मेरी हॉबीज को, मेरे खुद के रिक्रिएशन को बहुत अहमियत देनी पड़ेगी कि मुझे एक मानो कि फिक्स अवर से ज्यादा काम नहीं करना है, मुझे अपनी अपने शौक को, मुझे अपने मित्रों को, अपने रिश्तेदारों को ठीक से टाइम देना है, उससे मेरा खुद का रिक्रिएशन चालू रहेगा, मुझे रेगुलरली एक्सरसाइज करनी है, मुझे डाइट पे ठीक से ध्यान देना है, मुझे ठीक से नींद करनी है, मुझे मेरे चहेते लोगों के साथ रेगुलरली बातें करते रहना वो बहुत जरूरी है, मुझे टॉम एंड जेरी देखते रहना चाहिए, मुझे कपिल शर्मा देखते रहना चाहिए, मुझे चलते रहना चाहिए, मुझे छोटे बच्चों के साथ जिंदगी बितानी चाहिए, उसके साथ खेलना चाहिए, ताकि मैं हर बार ये पूरा भार लेके नहीं घूमू, मैं छोटा बच्चा होके भी जीऊ, चलता रहू, काम करता रहू, ये मुझे देखना बहुत जरूरी है। अगर मैं ये नहीं करता रहूंगा तो मैं जल्दी बर्नआउट हो जाऊंगा और मैं फिर काम नहीं कर पाऊंगा। तो मुझे अपने आप को, अगर मैं इसमें एंटर हो रहा हूं तो उससे पहले अपने आप को तैयार कर लेना बहुत जरूरी है। तो जो लोग आप में से साइकोलॉजिस्ट है तो ये काम कर रहे हैं, तो उनको खुद को अपने आप का अपना खुद का रिक्रिएशनल सिस्टम को एस्टैब्लिश कर लेना बहुत जरूरी है। अपने खुद के एसिस एक के अपने पास रखने चाहिए, अपने चाहते मूवीज देखते रहो, जब भी टाइम मिलता है तो अपने दोस्तों के साथ जिनके साथ मजा आता है उनके साथ कनेक्शन में रहो, ये बहुत जरूरी है। थैंक यू सो मच सर। Thank you so much, sir, for this wonderful information. Sir, हम लोगों ने बहुत सारी चीजें आपके वेबिनार से सीखी है कि पॉजिटिव रिस्पॉन्स रखो, ये एक बहुत की पॉइंट है जिससे हम ये सारी सिचुएशन को
आप उसको फेस कर पाओगे और द सेकंड इज द फैमिली सपोर्ट. आप अपने फ्रेंड्स और फैमिली को अगर सपोर्ट करोगे तो वो आप फिजिकली तो आप सबके पास नहीं पहुंच सकते बट आप उसको मेंटली तो सपोर्ट कर ही सकते हो. थैंक यू सो मच सर फॉर दिस वेबिनार. नाउ आई रिक्वेस्ट जानवी राजपूत टू से थैंक यू. Before that, I would like to say, Himanshu, your presentation was absolutely fine. You have done very well. And proper and you know practical approaches towards the presentation. It was not so that it was academic. So I'm sure that the participants must have learned so many things, must have you have educated the people for this. Thank you. Thank you, sir. Now what to सर मैं एक चीज बोलना चाहूंगी. सर आपने जो इन्फॉर्मेशन हमें दी ना वो बुक में कहीं से भी आपको नहीं मिल पाएगी. ये ऐसी चीज है कि आप लाइक ऐसा लग रहा है आप फेस टू फेस हमारे साथ आप काउंसलिंग कर रहे हो. मुझे तो पर्सनली ऐसा ही लगा. थैंक यू. एक्चुअली वी हैव स्टार्टेड अ हेल्पलाइन बेसिकली. दिस इज आवर साइकोलॉजिस्ट सिटिंग देयर. द नंबर इज 8800001800. ફરીથી બોલું છું 88 પછી 4 મિંડા 0000 પછી 18 1800. This is the helpline 10 to 5. GIPS અને IPS GSB Indian Psychiatric Society Gujarat State Branch એના કોલેબોરેશન માંથી અમે આ હેલ્પલાઇન રાખી છે કે જેમાં જે લોકો સાયકોલોજીકલ ડિસ્ટ્રેસ માં હોય દે કેન યુઝ ધીસ હેલ્પલાઇન. અને ખાસ તો કોવિડ ના સમયમાં ઘણા બધા લોકો આ હેલ્પલાઇન નો ઉપયોગ કરી રહ્યા છે. લોકો પોતાના પ્રશ્નો આપી રહ્યા છે અને દેર ઇઝ અ સાયકોલોજીસ્ટ હુ ઇઝ આન્સરિંગ ધ પ્રોબ્લેમ્સ. અને જે એને એવું લાગે કે એ નથી મેનેજ કરી શકતું, કોઈને વધારે પ્રોબ્લેમ છે, તો વી ટેક ઓવર. એટલે ઇન્ડિયન સાયકિયાટ્રી સોસાયટી ગુજરાત સ્ટેટ બ્રાન્ચના બધા સાયકિયાટ્રિસ્ટ ને પણ અમે કીધું છે કે ભાઈ કોઈકની પણ જરૂર પડે, અમે કહે છે કે ભાઈ કોઈકને વધારે તકલીફ હોય તો તમારી નજીકમાં કોઈ પણ સાયકિયાટ્રિસ્ટ હોય, ક્વોલિફાઈડ સાયકોલોજિસ્ટ હોય, તો તમે ત્યાં જતા રહો અને ટોક ટુ ધેમ. વાત કરવાથી પણ કદાચ ઘણા બધા પ્રશ્નો હળવા થશે. બાય શેરિંગ ઓલ્સો, કદાચ પેલા કોઈ કંઈ પણ સજેસ્ટ નહીં કરે, બટ બાય શેરિંગ ઓલ્સો દેટ વિલ દે વિલ ગેઇન સમથિંગ આઉટ ઓફ ઇટ. સો યુઝ ધીસ હેલ્પલાઇન અને યુ કેન યુઝ એની વન ઓફ યોર નિયર બાય સાયકોલોજીસ્ટ કે સાયકિયાટ્રિસ્ટ. ખાલી વાત કરો, વાત કરશો તો પણ પ્રોબ્લેમ હળવા થઈ જશે. ખાલી મનમાં ન રાખો. આપણે બધા જ લોકો એક ખરાબ સ્થિતિમાંથી પસાર થઈ રહ્યા છે અને હું તમને બધાને અસર થયું છે, કારણ કે રોજ મૃત્યુ થઈ રહ્યા છે. આજે અમારી હોસ્પિટલમાં કોઈ 34 વર્ષના અમારા એક સ્ટાફના ભાઈનું ડેથ થયું. એક અમારે ત્યાં એક રેગ્યુલર મિસ્ત્રી કામ કરતા હતા, એમનું ડેથ થયું. બધી હલાવી નાખે એવી ઘટનાઓ બને છે અને આ એકદમ અસાધારણ સમય છે. તો આ સમયમાં બરાબર ટકી રહીએ, મજબૂત રહીએ, એકબીજાના જોડે ને રહીએ, તો કદાચ આપણે આ મુશ્કેલ સમયને પસાર કરી જઈશું. અને આઈ એમ શ્યોર કે બધું સારું થવાનું જ છે. We will also be sharing the phone numbers of Himanshu sir and Jagiwala sir in the WhatsApp group. Both the sirs are present in the WhatsApp group already. So Himanshu sir bhi WhatsApp group mein hai, Jagiwala sir bhi WhatsApp group mein hai. Agar kisi ko aur koi queries hai to please do inquire in the WhatsApp group. वेरी वेरी ट्रू. आप किसी को भी कुछ भी क्वेरी हो, कोई भी प्रश्न हो, अगर आप किसी के साथ डील कर रहे हो, कोई भी दिक्कत आ रही है, तो यू कैन टेक अवर हेल्प 24/7. वी आर अवेलेबल. सो जस्ट डोंट वरी. थैंक यू हिमांशु एंड वेलकम. काइंड ऑफ थैंक यू हिमांशु एंड वेलकम टू एवरीबॉडी. इफ एनी क्वेश्चन इज देयर एट एनी पॉइंट ऑफ टाइम. नाउ ओवर टू द एंकर फॉर द वर्ड ऑफ थैंक्स, योर असाइंड पर्सन. Thank you, sir. Yeah, welcome. Yes, please go on. Himanshu, we have selected the young chaps, the interns, to conduct the program. So we can have the, you know, the near future cadre also to work for it. That's the reason. Yes. Can you hear me? Yeah. Yeah. So before vote of thanks, I would just like to take 2 to 3 minutes more. I wanted to share something. I have been an anxiety patient. Jagiwala sir must be knowing, I guess. I don't remember. But like it was when the pandemic started. So
So I would like to share that even unknowingly, some words which are coming out of the people around us, they are not trying. ये लोगों ये वो नहीं इच्छता कि अपन ये वस्तु trigger करी जाए anxiety में पर even no, never, आप अभी नाना नाना negative words जो इन्हें ये भी अपने trigger करी जाए कि anxiety attack आ भी जाए. तरत तक palpitation start थे जाए heart में. अने goosebumps आ भी जाए. ये वो बातों थाई. I have experienced it. So I felt the pain even away from my own family members. मैंने वो लगते थे कि मारे बात तो नहीं करी. तो मैं वो बातों सामने से नहीं तो मैंने कई रिस्क अफेक्ट करते. मैं ये सॉल्यूशन काढ़े भी. But after that मैंने इतनी खबर पड़ी कि वो डिफिकल्टी थी मैं पोता ने एक्सप्रेस करेलू. नेहल मैम इज द वन हु हेल्प मी कोप आउट ऑफ ऑल ऑफ दिस थिंग्स. तो एमनी साथे मैं शेयर करी थी. तो एक वस्तु मैं अहीं जितना भी पार्टिसिपेंट्स छे ने एमने हूँ कहवा मांगीश कि प्लीज डेवलप पेशेंस. थोड़ी धीरज राखो. एवं नहीं कि कोई एंग्जायटी पेशेंट्स आर द वन ए लोग बहुत बड़ी हिम्मत करीने ट्राई करी छे के लोग बोले छे. तो अगर ए लोग कहीं छे तमे पूछो छो के शू छे केवू छे स्टार्टिंग में ए लोग कहसे के नहीं बस आउट छे सारू छे एम छे तेम छे बट इट डजंट मीन के कट ऑफ के हारू चल बाय. पेशेंट्स डेवलप्ड करो थोड़ू घणु के तमने एक एवं होवू जोईए के नहीं मारे सांभळवू छे आई एम हियर टू हेल्प एवं थवू जोईए. So just that, and we will move on to vote of thanks. So good evening to one and all present here. On this beautiful evening, I would like to deliver the vote of thanks. We take this golden opportunity to thank our respected speaker for today's function, Dr. Himanshu Desai sir, for delivering this webinar in his busy schedule. Thank you so much, sir. I extend my gratitude to the Surat District Branch of Red Cross for collaborating with Rutuja Charitable Trust. And Dr. Mukesh Jagiwala sir also for not only spending his time for us but also for encouraging us to achieve many endeavors. Thank you, sir. It is my pleasure to thank all the participants of this program as well. Thank you, everyone. Last but not the least, I thank my fellow colleagues for enthusiastically arranging this webinar. Without everyone, this function would not have been a success. Once again, I thank everyone wholeheartedly. Thank you. Nehal Shah, the big backbone of this program, Dr. Nehal Shah. Yeah. Thank you, sir. And please do not leave the meet. We want a group photo. So we request all of you to just switch on your cameras so we can take a group photo. It is a good memory for all of us. So please switch on your videos. Everybody, all the youth Red Cross volunteers, tamara videos on karo. Amne photograph levo chhe for our memory. It's a program from our NGO, which is a very baby NGO. So it's a very big memory for us. So sabse vinanti hai ki aap apna camera switch on kijiye. Hame photograph lene ke liye thodi madad chahiye. To apna video on kijiye. So I still lot of people like Shikha Sharma ji, Tosi, Dr. Kumar. I have spread the sand. Huh? Thank you, Dr. Kumar. Manoj ji, please. Yes. Yeah, ma'am. I am trying, but I am seeing some. Manoj, go ahead. So we really appreciate the participants being with us. Without you, the program is incomplete. So let me just click the picture. So hold on, please. Smile. Nehal ma'am, you are missing. Yes, so now Khushbu, what you can do is I'll put on the camera and you can take a screenshot. Yes, ma'am. Yeah. It's done, ma'am. Thank you, everybody. Hope to see you all soon in another webinar. Thank you for your presence. Thank you, Himanshu sir, for such a lovely webinar. Thank you. Thank you. Thank you, Nehal Ben. Thank you, sir. Thank you. Good afternoon, sir. Thank you. Suresh, so how do you find Suresh?
very nice sir. आपसे आपना तो सीखियो साहब. सजोड़े रहूँ चुआवा webinar. हाँ, very good.